बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं ठीक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप लोग भी साथ खैरियत से होंगे। जैसे कि आप लोग को पता है सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं और सर्दियों के साथ साथ बच्चों को भी बहुत ज़्यादा मसला होने लग जाता है, फ्लू का, कफ का, उनके सीने में तकलीफ़ हो जाती है। तो मैं अभी जो वीडियो आपको बताऊँगी, जो रेमेडी बताऊँगी वो होगी बच्चों के बारे में बताऊँगी। जैसे सर्दियों में जो ज़्यादातर बच्चों को मसला होता है, बॉर्न बेबी से लेके 1 ईयर 2 ईयर 3 ईयर के बच्चों तक फ्लू का मसला होता है, या फिर उनका चेस्ट पेन का मसला होता है, इन्फेक्शन हो जाता है। तो इसके लिए मैं आपको 2 अच्छे रेमेडीज़ बताऊंगी, सिंपल सी, जो कि आप घर में अप्लाई करें। जैसे कि बच्चों के सीने में रेशा जम जाता है, वो जमता है पाउडर वाले दूध से, जो कि पाउडर वाला दूध बच्चे फीड करते हैं, तो उनकी वजह से बच्चों के सीने में रेशा जम जाता है, उनको बलगम रहता है, बलगम निकलता है, खांसी रहती है, उनके सीने में तकलीफ़ हो जाती है, उनका नज़ला बहुत बहता है। तो इसलिए मैं आपको सबसे पहले रेमेडी बताऊंगी, वो इस बारे में होगी कि जो बच्चों के सीने में बलगम जल जाता है, जम जाता है, तो उसके लिए आप क्या यूज़ करें, क्या यूज़ नहीं करें, अभी बताती हूँ मैं आपको। तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को पूरा देखें। हम बहुत से डॉक्टरों को दिखाते हैं, बहुत से मेडिकेशन इस्तेमाल करते हैं, बच्चों को बहुत से सिरप पिलाते हैं, लेकिन उससे भी बच्चों के सीने का जो जलन है और सीने का जो बलगम है वो ठीक नहीं होता। तो जो मैं आपको सिंपल सी रेमेडी बता रही हूँ, इंशाअल्लाह ताला आपको ये रेमेडी पसंद आएगी मेरी। इससे आपके बच्चों को फ़ायदा पहुँचेगा, बच्चों के सीने का जो बलगम है वो सब सही हो जाएगा। आप इसको बनाएं और अप्लाई करें अपने घर में। तो चलते हैं रेमेडी की तरफ। सबसे पहले आपको छोटा सा टुकड़ा लेना है, 1 से 1.5 इंच का टुकड़ा लेना है अदरक का। 1 चम्मच हनी लेना है, और मैंने एक छोटा सा, देखें, छोटी सी स्टोर करने के लिए छोटा सा मैंने वो ले लिया है, बोतल ले ली है छोटी सी। अब मैंने 1 चम्मच इसके अंदर डाल लिया है, मैंने हनी ऐड कर लिया है। मैंने अदरक को अच्छी तरीके से कूट लिया है। जो मैंने अदरक आपको 1.5 इंच की दिखाई थी, पहले हनी देखें बहुत ज़्यादा गाढ़ा, क्योंकि पुराना हनी जितना पुराना होगा उतना फ़ायदेमंद होगा हनी डालने के बाद। अब मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक, जो मैंने अच्छी तरीके से कूट ली है। अदरक का अच्छी तरीके से इसमें मैं रस निकाल लूँगी। अदरक का जो निकलेगा रस, चाहे 2-3 ड्रॉप्स निकले, पर मैं अदरक का वो रस निकाल लूँगी। अगर आप इसमें अदरक शामिल हो जाए तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है। अदरक के पीस वगैरह अगर गिर जाएँ या शामिल हो जाए, मिक्स हो जाए। अब आप इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लें, मिक्स करके स्टोर कर लें। देखिए मिक्स हो रहा है, गाढ़ा है तो आराम से मिक्सिंग होगी इसकी। अब ये, क्योंकि मैं ये रेमेडी मैं अपने बच्चों पे भी अप्लाई करती हूँ, मेरी बच्ची को भी सीने का मसला रहता है, उसके बलगम का मसला रहता है, वो भी पाउडर का दूध यूज़ करती है, तो फिर मैं ये अच्छी तरीके से रेमेडी यूज़ करती हूँ। ये मेरी मदर इन लॉ ने बताई है, तो फिर जो मैं रेमेडी यूज़ करती हूँ वही मैं आपको बताती हूँ। आप इसको दिन में 3 दफ़ा चटाएँ, या छोटे छोटे से चम्मच से आप इसको ड्रॉप के ज़रिए 1-2 ड्रॉप बच्चों को पिलाएँ। आपकी इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे आपके जो बच्चों का सीने का मसला है, जो बलगम है, ये सब ख़त्म हो जाएगा। अब मैं सेकंड रेमेडी की तरफ चलती हूँ। ये भी कोई इस तरीके से ही है, बच्चों के लिहाज से है।
सरसों के तेल में गार्लिक की अच्छी तरीके से मिक्सिंग हो जाए। अब मैं उतार लूँगी इसे तवे से, अब स्टोव से सॉरी उतार लूँगी। और अब मैं इसको इस जार में देखें कन्वर्ट कर लूँगी। देखें मैंने थोड़ा जल्दी में थोड़ा गर्म कर लिया है, डाल दिया है, क्योंकि प्लास्टिक की ख़राब ना हो जाए। लेकिन आप थोड़ी नॉर्मल हो जाए तो आप इसको स्टोर कर लें, मिक्स कर लें। ये देखें। और इसको रोज़ रात को सोने से इसका इस्तेमाल जो आपको करना है, इसका आप इस्तेमाल करें, इसकी मालिश करें मुँह में। रात को सोने से पहले बच्चों को अच्छी तरीके से मुँह हाथ साफ़ करें, उन पर लोशन लगाएं, बेबी लोशन या बेबी ऑयल से इनका मुँह हाथ साफ़ करें। इसके आराम आराम से नीम गर्म करके इस तेल को सीने पे मालिश करें, नरम नरम हाथों से मालिश करें, पैरों पे मालिश करें, ताकि आपके बच्चों को पुरसुकून की नींद आए। और आप देखेंगे कि आपके बच्चों को सीने का जो जलन का है मसला, दर्द का है मसला, उसमें कितना आराम आएगा और कितने सुकून से आपके बच्चों की नींद पूरी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि मैं आपसे बहुत सारी इजी होममेड रेमेडीज़ शेयर करूं, इजी टिप्स शेयर करूं। मेरी वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।